Watch out! Marked a location. भाई वो पीछे आके ना गाड़ी लेके आए। अब करो मार्क कहाँ है? Marked a location. भाई कुछ अच्छा पीछे था घर के I पीछे got था supplies. उसी घर I के got जहाँ तूने मारा supplies. था। आ गए वो ऊपर आया यार होगा वो एक दिख रहा 8x उठा लो यार। Marked a location. गाड़ी आई गाड़ी है कि बोट बोट थी भाई रिकॉल करने आया था ये बोट Marked a मार्क कर vehicle. रहा हूँ यहाँ आ जाना टाइम से नो इनमें कुछ नहीं है। 8x किसके पास है? किसी ने Let's उठाया go. Okay. एक गाड़ी उनके पास भी है जाता इस रंग गाड़ी से भी उससे बोट से। गाड़ी से हेलो हाँ ये प्लेन को जैसे दिया प्लेन को हाँ ये प्लेन को चेक कर रहे हैं पार्टी प्लेन को कर रहे हैं ना ये गेम की Marked a location. Marked a location. Marked a vehicle. इस तरफ चलना है ब्रिज पार कर ले अभी लेफ्ट में बंदा Watch out. Watch out. कहाँ ले जा रहे हो? अरे वो टायर पंचर
आओ यार लूट लेने देना मेरे पास कसम से कुछ नहीं। पांडे थोड़ी गांड क्यों मारा किसने? शायद मैंने Marked a location. स्नाइपिंग कहाँ से कर रहा हमारे जो सामने है। तो उधर से निकलो। झटका देते नहीं अरे रुको। कहाँ है वो हमारे जो Marked a सामने है। location. ले लूँगा तो Awesome. Marked a location. जहाँ पे मैं हूँ वहाँ बैठे पे। क्या भाई हाँ घर से भी लेके आया यार। आप मर गए हो ना? सब नहीं कर लिया करूँ। मर गया मर गया वो। मर गया मर गया। हेलो हेलो आगे पीछे वाले को लूट लेना उसके पास एरोप्लेन थी। ले ले लिया पांडे को तो रिकॉल कर सकते हैं अभी हाँ पांडे में अभी अगर वो बंद है केस मेरे पर्स में उधर साउथ इंडिया निपटाएगा अरे बस अभी तेज खेल रहा हूँ अपन ओपी नहीं
अरे बहुत तेज निपटा रहा बाबा ये तो। रिकॉल कर लेना मेरे को, और क्या बोलते हैं, सेव कर। रिकॉल टावर बंद हो गया। I got supplies. आओ। कोचिंग की होगा भाई वो। यही है स्काउट। बहुत तेज। यार ये तो कोई और ना। अरे बाप। अरे मैं तो ओपन में आ गया। दिख रहे हैं क्या बंदे? दिख जाएगा। Let's go. ये तो गाड़ी चला। भागा भाई भागा। अरे मेरे को तो गिराएंगे ये। लगा ही था। स्मोक कर जग्गी, स्मोक कर पहले। अरे स्मोक कर लो। बहुत तेज प्लेयर है भाई, बहुत ही स्मोक करके मारो भाई। स्मोक ले मेरे पास पहले।
वो रश करे। Awesome. Thanks. भाई स्मोक कर ले रहे तो। Marked a location. दो प्लेयर थे, दोनों को नॉक किया था मैंने। आगे रीच पे चले जाओ। जोन में चले जाओ। बहुत हार्ड प्लेयर है भाई इस बार। Watch out. लूटेड है। ये इसको साउथ को नॉक कर देता ना तो मजा है। नहीं नहीं, वो दो नहीं यार, अभी अभी उसके अलावा वो थे पैट शेड। कूदने लगना रे। हेलो ऑल स्काउट भाई आए। एक ही बचा है सात किल पे। अरे जिन दो ने मुझे मारे उसको स्काउट नहीं मारा था ना अभी। माई कॉल पे तो कर रहे हो। क्या बात है।